प्रधान काशी से उठी बुलंद आवाज, आप 1 साल दें, हम 5 साल देंगे। वाराणसी राष्ट्रीय पंचायती राज प्रधान संगठन के नेतृत्व में जनपद की 8 ब्लॉकों के 694 ग्राम प्रधानों ने पंचायतों के विकास कार्यों को गति देने एवं ग्रामीण जनता के हितों को ध्यान में रखते हुए ग्राम प्रधानों के कार्यकाल में 1 वर्ष की वृद्धि किए जाने की मांग बुलंद की। संगठन द्वारा जिलाधिकारी एवं मुख्य विकास अधिकारी वाराणसी के माध्यम से शासन को ज्ञापन प्रेषित किया गया। संगठन के जिला अध्यक्ष राकेश कुमार सिंह ने कहा कि कोविड काल, प्रशासनिक प्रतिबंधों एवं विभिन्न परिस्थितियों के कारण ग्राम पंचायतों के अनेक विकास कार्य प्रभावित हुए। इसके बावजूद ग्राम प्रधानों ने गांव-गांव तक सरकार की योजनाओं को पहुंचाने, गरीबों की सहायता करने, स्वच्छता अभियान चलाने तथा जनहित के कार्यों को निरंतर आगे बढ़ाने का कार्य किया है। उन्होंने कहा कि वर्तमान समय में कई महत्वपूर्ण विकास योजनाएं अधूरी हैं, जिन्हें पूर्ण करने के लिए ग्राम प्रधानों को अतिरिक्त समय दिया जाना आवश्यक है। इसी भावना के साथ प्रधान काशी से उठी आवाज, आप 1 साल दें, हम 5 साल देंगे का संकल्प लेकर संगठन ने सरकार से मांग की है कि ग्राम प्रधानों का कार्यकाल 1 वर्ष बढ़ाया जाए। संगठन ने ये भी मांग की कि कार्यकाल विस्तार अवधि में वर्तमान ग्राम प्रधानों को ही प्रशासक नियुक्त किया जाए, ताकि विकास कार्यों की निरंतरता बनी रहे और ग्रामीण जनता को किसी प्रकार की असुविधा का सामना न करना पड़े। राष्ट्रीय पंचायती राज प्रधान संगठन ने आशा व्यक्त की है कि सरकार ग्राम प्रधानों की जनहितकारी मांग पर सकारात्मक निर्णय लेते हुए पंचायत व्यवस्था को और मजबूत करने का कार्य करेगी। इस अवसर पर जिला वरिष्ठ उपाध्यक्ष राजेश कुमार सिंह, जिला उपाध्यक्ष उदय प्रताप सिंह, जिला महामंत्री मधुबन यादव, ब्लॉक अध्यक्ष लाल बहादुर पटेल, ब्लॉक अध्यक्ष नितिन सिंह, जिला कोषाध्यक्ष विनोद पांडे, ब्लॉक अध्यक्ष राजू तिवारी, ब्लॉक अध्यक्ष रामसूरत यादव, जिला प्रवक्ता संतोष यादव, ब्लॉक अध्यक्ष राजेश उपाध्याय, ब्लॉक अध्यक्ष अशोक प्रकाश पटेल सहित तमाम प्रधान साथी उपस्थित रहे। राष्ट्रीय पंचायती राज प्रधान संगठन के जिला अध्यक्ष राकेश कुमार सिंह। राकेश जी, आज किस तरीके का ज्ञापन किसको देने आए थे, क्या कर रहे हैं? ज्ञापन हम प्रदेश अध्यक्ष के निर्देश पे यूपी के समस्त जिला में जिलाधिकारी को एक पत्र देना था, जिसमें पत्र के माध्यम से बताना है कि 26 मई को हम लोगों का कार्यकाल समाप्त होता है। हम लोग 3 महीने पहले से सरकार से कह रहे थे कि हम लोगों का चुनाव समय से कराया जाए। जब चुनाव से समय से नहीं कराए तो हम लोगों का एक ही मांग है कि प्रशासक के रूप में प्रधान ही रहे, और उसके साथ साथ हमारे वाराणसी जिला के 694 ग्राम प्रधान का एक ही आवाज़ है कि आप हमें 1 साल दो, हम आपको 5 साल देंगे। जैसा कि प्रधान अगर प्रशासक के रूप में चुने जाते हैं, हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी, राष्ट्रीय अध्यक्ष जी लगातार मुख्यमंत्री जी से वार्ता कर रहे हैं। अभी 1 हफ्ता पहले भी किए थे। लगातार इसमें हम लोगों को आश्वासन भी मिला है। मैं सरकार से ही उम्मीद चाहता हूँ कि प्रधान ही प्रशासक के रूप में रहे। जैसा कि हमारे मुख्यमंत्री जी ने लखनऊ में 58,000 प्रधानों को बुला करके वहाँ पे सम्मानित किए थे। अब मंच से उन्होंने कहा था कि अब डबल इंजन की सरकार नहीं, अब ट्रिपल इंजन की सरकार चलेगी। तो हम लोग ट्रिपल इंजन की सरकार में हैं, तो हम यही चाहते हैं कि जैसे माननीय मुख्यमंत्री जी ने सम्मान दिया है ट्रिपल इंजन सरकार की, तो हम लोगों को अपने साथ जब तक चुनाव नहीं होता है तब तक प्रशासक के रूप में लेकर चले। हमेशा आप जानते हैं कि ग्राम सभा की सरकार जो होती है उत्तर प्रदेश सरकार के साथ ही चलती है। आज तक आपने देखा भी है, इतिहास गवाह है कि जो भी सरकार द्वारा, शासन द्वारा जो भी नीति संगत ग्राम सभा में विकास के लिए लाया जाता है, उसे प्रधान ही एक ऐसे है कि सुचारू रूप से डोर टू डोर पहुंचाने का कार्य करते हैं। आप सबने देखा भी है। और मैं मीडिया के माध्यम से यह भी बताना चाहता हूं कि आपने शहर और देहात की तुलना में अगर करते हैं तो 30% शहर में बसते हैं, 70% आत्माएं देहात में बसती हैं। वैसा हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी के संसदीय क्षेत्र में यह देखने को भी मिल रहा है। इस समय अभी देखे होंगे कि ग्राम सभा के विकास को शहर में अधिकारियों द्वारा दिखाया जा रहा है। अभी देखिए, हमारे पूर्व के मुख्य विकास अधिकारी थे हिमांशु नागपाल सर जी ने, उन्होंने शहर में इस समय नगर आयुक्त के रूप में है, अपने कार्यकाल के जो जितने दिन यहाँ थे वो देहात का सारा, आज देखिए दैनिक जागरण में निकला है मेन फ्रंट पर, उन्होंने कहा कि देहात की तुलना शहर में लाना है। तो ये माननीय प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री का विजन है। उनके नेतृत्व में जो ग्राम पंचायत कार्य कर रही है,
हमारे समस्त प्रधान ये उम्मीद भी लगाते हैं कि हम लोगों की आगे भी ट्रिपल इंजन की सरकार इसी प्रकार माननीय मुख्यमंत्री जी के साथ चलता रहे, यही हम लोगों की मांग है वाराणसी प्रधान संगठन की तरफ। अगर समय से चुनाव नहीं होता है, आपको प्रशासक नहीं बनाया जाता, तो ऐसे में ग्राम प्रधानों का अगला कदम क्या होगा? समय से अब तो चुनाव होना नहीं है। 26 मई को हम लोगों का कार्यकाल समाप्त हो गया, तो अब तो चुनाव होने की कोई बात ही नहीं है। अब रह गए कि अगर प्रशासक के रूप में हम लोगों को नहीं बनाया जाता है तो हमारे जो राष्ट्रीय अध्यक्ष और प्रदेश अध्यक्ष जी का जो निर्देश होगा कि नहीं अब आप लोगों को यह करना है, तो हम लोग जितने भी जिले हैं उत्तर प्रदेश के हर अपने अपने ज़िले में वैसा कार्य करेंगे निर्देश के ऊपर, क्योंकि हम लोग अनुशासित सिपाही हैं, हमेशा अनुशासन में रह के कार्य किए हैं। जनतंत्र को और लोकतंत्र को बचाते हुए हमेशा ग्राम पंचायत ही कार्य की है। आप कहीं भी उठा लीजिए, ग्राम पंचायत कभी भी आपको नहीं पाएंगे कि किसी के साथ भेदभाव करती हो, एक प्रकार का सभी जनता के साथ व्यवहार करती है। इसलिए हम लोग प्रदेश अध्यक्ष के निर्देश का इंतजार करेंगे। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले